Today class revision work. Let's start. Fill in the blanks. What is this? Bat. What is this? Bell. What is this? Fish. What is this? Ring. What is this? Leg. What is this? Mat. What is this? Tan. What is this? Top. What is this? Pot. What is this? Rat. आपको जो मिसिंग लेटर है इसमें फिल करना है पिक्चर के अकॉर्डिंग. बैट बी ए लेटर मिसिंग है तो आपको ए फिल करना है. BAT बैट. बेल ई लेटर मिसिंग है तो आपको ई फिल करना है. BELL बेल. फिश में आई लेटर मिसिंग है तो आपको आई फिल करना है. FISH फिश. रिंग में क्या मिसिंग है? आई तो आपको आई फिल करना है. RING रिंग. लेग में कौन सा लेटर मिसिंग है? ई तो आपको ई फिल करना है. LEG लेग. मैट में क्या मिसिंग है? ए तो आपको ए फिल करना है. MAT मैट. बच्चों टैन में क्या मिसिंग है? ई तो आपको ई फिल करना है. टॉप में क्या मिसिंग है? ओ लेटर आपको फिल करना है. पॉट में क्या मिसिंग है? ओ तो आपको ओ लेटर फिल करना है. रैट में क्या मिसिंग है? ए तो आपको ए लेटर फिल करना है.